لك الحمد يا الله خلقتنا وهديتنا وأنقذتنا من النار الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله لقد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلمة وأرشدتنا إلى السنة والجماعة وبك توجهنا إلى ربنا في هذه الساعة وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا أول خلق الله وآخر رسول الله وعلى آلك وأصحابك وأهل بيتك يا سيدي يا ابن عبد الله مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم رب صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جب نام نبی کی خاطر ہم سینوں کو پسارا کرتے ہیں پھر جان جوانی سب کچھ ہی اس نام پہ وارا کرتے ہیں جب نام نبی کی خاطر ہم سینوں کو پسارا کرتے ہیں پھر جان جوانی سب کچھ ہی اس نام پہ وارا کرتے ہیں نہ ڈرتے نہ گھبراتے ہیں سینوں پہ گولیاں کھاتے ہیں گن اس آقا کے گاتے ہیں جو بگڑی سوارا کرتے ہیں کیا خوف ہمیں ان کتڑوں سے ان نجد یہود کے پتلوں سے جب اپنے نبی کے ٹکڑوں پہ دن رات گزارا کرتے ہیں پیغام سنو ایک غازی کا میرے احمد شیر نیازی کا ہو جو منکر نبی حجازی کا ہم جان سے مارا کرتے ہیں ناموس نبی پہ مر جانا کام اوروں کا ہے ڈر جانا ہم تو سر عام بچھاڑا کرتے ہیں جب نام نبی کی خاطر ہم سینوں کو پسارا کرتے ہیں پھر جان جوانی سب کچھ ہی اس نام پہ وارا کرتے ہیں اللہ جل جلالہ وعم نوالہ واتم برہانہ وعظم شانہ وجل ذکرہ وعز اسمہ کی حمد و ثنا اور حضور سروری کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم غسار زمان سید سروران حامی بے قسام قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد زینت مسند صدارت پر وردہ آغوش ولایت حضرت علامہ مولانا پیر سید حافظ احمد رضا صاحب زید شرفہ اطال اللہ عمر و بقاء اللہ تعالی عن کل شر آپ کے زیر سایہ لب کشائی کا موقع میسر ہے رب ذوالجلال کی بارگاہ میں دعا ہے رب ذوالجلال حق سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے بلاغ و تبلیغ اور اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے محرم الحرام کا عظیم مہینہ جس کے اندر ہمیں موقع ملتا ہے محبوب کے گھرانے کا ذکر کرنے کا اور محبوب کے یارانے کا ذکر کرنے کا اور سنی کی یہ پہچان ہے کہ سنی جب اصحاب کا ذکر کرتا ہے تو ساتھ محبوب کی اہل بیت کا بھی ذکر کرتا ہے اور جب اہل بیت کا ذکر کرتا ہے تو ساتھ اصحاب کا بھی ذکر کرتا ہے اس لیے کہ مومن وہ بھی نہیں ہے کہ جو صحابہ کا نعرہ لگائے اہل بیت کو بھول جائے مومن وہ بھی نہیں ہے جو اہل بیت کی محبت کا نعرہ لگائے
और सहाबा को भूल जाए। ऐसा इंसान लाख नमाजी हो, लाख रोज़ेदार हो, हर रोज़ अल्लाह अल्लाह करने वाला हो, ना रब इसकी नमाज कबूल करता है, ना इसके दीगर आमाल सालिहा कबूल करता है। नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, दीगर आमाल रब उसके कबूल करता है कि जो नबी की शान तोल तोल के नहीं, सीना खोल के मानता है, नबी के अस्हाब से प्यार करता है। नबी के अस्हाब में हज़रत सिद्दीक अकबर से लेकर हज़रत अमीर मुआविया तक हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती की सदा बुलंद करता नज़र आता है। और आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह, आपने जो नज़रिया दिया तो आपने फरमाया, वो बंदा जो अस्हाब में से किसी के बारे में बुग्ज़ रखे, ये बुग्ज़ कुफ्र भी है, ये बुग्ज़ निफाक भी है, और ये बुग्ज़ तुग़यान भी है। और हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु, आपके बारे में जो बुग्ज़ रखे, तो आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने जो बताया कि जो इनकी ज़ात पे तान करे वो कोई आम लूसी बूली नहीं बल्कि जहन्नम का कुत्ता है। रूप जैसा भी हो, चाहे खतीब हो, चाहे पीर हो, चाहे नकीब हो, चाहे कारी हो, अस्हाब पर जब तान करेगा तो वो कारी नहीं रहता, वो पीर नहीं रहता, वो खतीब नहीं रहता। सहाबा कराम रिदवानल्लाही अलैहिम अजमाइन की ज़ात से जब प्यार करता है, नबी के घराने से जब प्यार करता है, फिर अदना से अदना भी हो ये अकीदा रखने की देर होती है, वो भी आला बन जाता है। और नबी अलैहिस्सलाम के घराने का जब जिक्र हो तो मोमिन वो होता है कि जो हज़रत इमाम हसन का जब जिक्र करे तो साथ हज़रत इमाम हुसैन का भी जिक्र करे, और हज़रत इमाम हुसैन का जब जिक्र करे तो साथ हज़रत इमाम हसन का भी जिक्र करे। यही तरीका मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, और यही तरीका अस्हाबे रसूल का है, और यही तरीका हज़रत इमाम हुसैन का है कि जब अपना तआरुफ करवाते हैं तो अपने साथ अपने भाई का भी करवाते हैं। और सहाबाए कराम इस बात पर गवाह हैं कि जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के झुरमट में बैठे हैं, महबूब अलैहिस्सलाम ने सहाबा को जब देखा, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास कहते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला उखबिरुकुम बिखैरिन नास, ऐ मेरे सहाबा मैं तुम्हें क्या तुम्हें उनके बारे में ना बताऊं, अला उखबिरुकुम बिखैरिन नास जद्दन व जद्दतन, कि जिनके नाना जैसा किसी का नाना नहीं और जिनकी नानी जैसी किसी की नानी नहीं, अला उखबिरुकुम बिखैरिन नास अम्मन व अम्मतन, क्या मैं तुम्हें उनके बारे में ना बताऊं कि जिनके चचा जैसा किसी का चचा नहीं, जिनकी फुफ्फो जैसी किसी की फुफ्फो नहीं, अला उखबिरुकुम बिखैरिन नास खालन व खालतन, क्या मैं तुम्हें उनके बारे में ना बताऊं कि जिनके मामू जैसा किसी का मामू नहीं, जिनकी मासियां जैसी किसी की मासियां नहीं है, अला उखबिरुकुम बिखैरिन नास अबन व उम्मन, क्या मैं तुम्हें उनके बारे में ना बताऊं कि जिनके अब्बा जैसा किसी का अब्बा नहीं है, जिनकी माँ जैसी किसी की माँ नहीं है। अब शान बयान कर रहे हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात, सुनने वाले हैं नबी के अस्हाब। जब सहाबा इकराम रिदवानल्लाहि अलैहिम अजमाइन नबी के दरबार में अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह क्यों नहीं, हम सुनना चाहते हैं कि वो कौन सी अजीम हस्तियां हैं कि जिनकी अब्बा जैसा किसी का अब्बा नहीं, जिनकी माँ जैसी किसी की माँ नहीं, जिनके चचा जैसा किसी का चचा नहीं, जिनकी फुफ्फो जैसी किसी की फुफ्फो नहीं, जिनके मामू जैसा किसी का मामू नहीं, जिनकी मासियां जैसी किसी की मासियां नहीं, और जिनके नाना जैसा किसी का नाना नहीं, जिनकी नानी जैसी किसी की नानी नहीं है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब सहाबा अर्ज करते हैं, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं वो अजीम हस्तियां हुमल हसन वल हुसैन, फरमाया एक सैयदना हसन है, एक सैयदना हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हुमा की जात है, फरमाया जद्दुहुमा रसूलुल्लाह, इनके नाना अल्लाह के रसूल हैं, इनकी नानी खदीजा बिन्तु खुवैलद, फरमाया हजरत खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा की जात है,
फरमाया वा अबूहुमा अली इब्न अबी तालिब, इनके अब्बा जी हजरत अली अल मुर्तजा हैं। वा उम्मुहुमा फातिमा बिनतु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया इनकी अम्मा जी हजरत फातिमा हैं, इनके चचा हजरत जाफर हैं, इनकी जो है फुप्पो हजरत उम्मे हानी हैं। फरमाया वखालुहुमा कासिम इब्न रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनके मामू हजरत कासिम हैं जो अल्लाह के रसूल के बेटे हैं। इनकी मासियों में से फरमाया एक का नाम हजरत जैनब है, एक का नाम हजरत रुकैया है, एक का नाम हजरत उम्मे कुलसूम है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये बता रहे हैं, ये सारी शान बयान कर रहे हैं, फरमाया इनके मामे भी कमाल के हैं, इनकी मासियां भी कमाल की हैं, इनके जो है चचा भी कमाल के हैं, इनकी फुफ्फो भी कमाल के हैं। आगे क्या बताती हैं, फरमाती हैं खालुहुमा फिल जन्ना, फरमाया इनके मामू भी जन्नत में, व खालातुहुमा फिल जन्ना, इनकी मासियां भी जन्नत में, व अम्मुहुमा फिल जन्ना, इनके चचा भी जन्नत में है, व अम्मतुहुमा फिल जन्ना, फरमाया इनकी फुफ्फो भी जन्नत में है, अबूहुमा फिल जन्ना, इनके अब्बा भी जन्नत में है, व उम्मुहुमा फिल जन्ना, इनकी माँ भी जन्नत में है। फरमाया जद्दुहुमा फिल जन्ना, इनके नाना भी जन्नत में है, व जद्दतुहुमा फिल जन्ना, इनकी नानी भी जन्नत में है, बहुमा फिल जन्ना, फरमाया ये दोनों भी जन्नत में है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, जिक्र अहले बैत, जिक्र अहले बैत, नारे हैदरी। अब यही अंदाज है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब शान बयान की है तो दोनों की इकट्ठी शान बयान की है। हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु जब करबला की धरती पे पहुंचती है, हजरत इमाम हुसैन कूफा के अब मैदान के अंदर मौजूद है, जब सारे कूफी सामने हैं, उस वक्त भी हजरत इमाम हुसैन जब अपना तआरुफ करवाते हैं तो अपने से पहले अपने भाई हजरत हसन का तआरुफ करवाते नजर आते हैं। आप ये फरमा रहे हैं अल मिलल वन निहल के अंदर मौजूद है, हजरत इमाम हुसैन ने कूफा वालों से कहा कि तुम तक मेरे नाना जान का वो फरमान नहीं पहुंचा कि मेरे नाना जान ने सिहाबा के दरमियान बैठ कर फरमाया था, मैं भी था, मेरा भाई हसन भी था, फरमाया मेरी तरफ भी मेरे नाना जान ने इशारा फरमाया, मेरे भाई हसन की तरफ भी इशारा फरमाया, फरमाया हम दोनों की तरफ इशारा करके मेरे नबी ने फरमाया इन्नल हसन वल हुसैना सय्यदा शबाब अहलिल जन्ना व कुर्रतु ऐनी अहलिस सुन्ना, फरमाया ये हसन और हुसैन जन्नती जवानों के सरदार भी हैं, अहल सुन्नत की आंखों की ठंडक। क्या बात है, क्या बात है, आज हर कोई कहता है हुसैन हमारा, पर हुसैन से तो पूछो हुसैन किसका, हुसैन से तो पूछो। वाह वाह, जिसने हुसैन को प्यासा कहा, जिसने हुसैन को बेबस कहा, हुसैन कहती है तेरा मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। अब इतना तो देखो, हुसैन बेबस कैसे हो सकती है कि जिनके कदमों में जो बैठे वो बेबस नहीं हो सकता, हुसैन कैसे बेबस हो सकते हैं। फिर वो जाहिल जो पढ़ते हैं, जिनको धोखे से कूफे बुलाया गया, जिनके बच्चों को प्यासा रुलाया गया, तो मुहद्दिसीन और बिलखसूस सूफिया जो बहस करते हैं, आप फरमाते हैं हुसैन के कदमों में जो बैठे वो धोखा नहीं खा सकता। तुम ये कैसे कहते हो कि जिनको धोखे से कूफे बुलाया गया। फरमाया नबी के सीने से लगने वाला, नबी जिनका माथा चूमे, नबी जिनकी गर्दन चूमे, नबी जिनको फूल कहे, वो धोखा कैसे खा सकते हैं। आप जब ये सफर कर रहे थे खुद फरमाया, फरमाया जो आया है हमें पता चल गया है कि वो अपने गुमान में धोखा दे रहे हैं, और अल्फाज इमाम हुसैन ने जो बोले नाम खुद ही बचा दिया। फरमाया कद खजलतना शियातुना, अब तूना को अलहदा कर दो, बाकी सारा वही बदबख्तों का गिरोह मिलता है जो कुत्ते हजरत सिद्दीक अकबर की जात पे भौंकते हैं, जो हजरत फारूक आजम की जात पे भौंकते हैं, हजरत अमीर मुआविया की जात पे भौंकते हैं, हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु। आप ये फरमा रहे हैं, फरमाया जिन्होंने हमें धोखा देने की कोशिश की है उनका तआरुफ अपनी जुबान से बयान कर दिया। फरमाया कद खजलतना शियातुना, क्या बात है, और जिनके बारे में फरमाया कि मैं जिनके आंखों की ठंडक हूं, फरमाया इन्नल हसना वल हुसैना सय्यदा शबाब अहलिल जन्ना व कुर्रतु ऐनी अहलिस सुन्ना। धोखा देने वाले और हैं, धोखा देने वाले और हैं, आंखों की ठंडक कहने वाले और हैं। फरमाया जो धोखा देते हैं
वो मेरे नाना जान के असहाब पे भौंकते हैं और जो प्यार करती हैं वो हमें भी अपनी आंखों की ठंडक कहते हैं। क्या बात है, वाह वाह वाह। इसलिए हम कहते हैं कोई राफजी हो, कोई खारजी हो, कोई नासबी हो, बदमजहब हो, जहां का उल्लू हो, हम बचाना चाहते हैं। उसका ना हुसैन से ताल्लुक है ना असहाब से ताल्लुक है। असहाब से भी प्यार सुन्नी करता है, हुसैन से भी प्यार सुन्नी करता है। बाकी सब ड्रामेबाज हैं जिन्होंने कहा कि माशाल्लाह हजरत इमाम हुसैन तो कुर्सी के लालच में निकले। हम कहते हैं शर्म नहीं आती, तेरा मुल्लर सा हो वो जब तकरीर कर रहा हो तुम खुद कहते हो कि ये लालच नहीं करता। तेरा जाहलूला लफंगा जिसको कुछ बोलना आ जाए, कुछ जुब्बे पहन ले, तुम कहते हो ये लालच नहीं करता। तो इमाम हुसैन कुर्सी के लालच में कैसे निकले? सूफिया कहती हैं कुर्सी का लालच नहीं था बल्कि आयतुल कुर्सी की हिफाजत के लिए निकले थे। आयतुल कुर्सी की हिफाजत, वाह वाह। और यही वजह है आपने बताया, फरमाया निकलने का मकसद एक है, इन हाउलाई कद लज़िमु ताअत अश्शैतान वकद तरकु ताअत अर्रहमान वअत्तलुल हुदूद वअज़हरुल फसाद। फरमाया निकलने का मकसद ये है जो यजीद, और आज यजीद के हामी भी बड़े आ गए हैं, आ गए। इमाम हुसैन कह रहे थे इन हाउलाई कद लज़िमु ताअत अश्शैतान, ये तो रब का है ही नहीं, है ही शैतान का। अब तसव्वुर तो करो यजीद का हामी, उसका ताल्लुक किससे मिलता है? हुसैन से प्यार करने वाला, उसका ताल्लुक किससे जा मिलता है? हजरत इमाम हुसैन बयान कर रहे हैं, फरमाया इन हाउलाई कद लज़िमु ताअत अश्शैतान वकद तरकु ताअत अर्रहमान वअत्तलुल हुदूद वअज़हरुल फसाद। फरमाया निकलने का मकसद ये है कि यजीद ने शैतान की इताअत को लाजिम पकड़ लिया, रहमान की इताअत को तर्क कर दिया, जमीन के अंदर फसाद जाहिर कर दिया, अल्लाह की हदों को पामाल कर दिया। फरमाया फिर हुसैन जैसा बंदा घर बैठे ऐसा नहीं हो सकता, हुसैन जैसा बंदा जिंदा रहे ऐसा नहीं हो सकता। इन्नी ला अरल मौत इल्ला सआदा, फरमाया इस मौका पर मौत को सआदत समझते हैं। वल हयाता माज़ालिमीन इल्ला जुर्मा, फरमाया इस मौका पर जिंदा रहने को हुसैन जुर्म समझता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे हैदरी, ताजदारे खत्मे नबुव्वत, ताजदारे खत्मे नबुव्वत, जियो जियो। इसलिए हजरत इमाम हुसैन ला ना लालच में निकले थे, ना ही आप भूखे थे, ना ही आप प्यासे थे। और बल्कि सूफिया तो कहते हैं इतना तो देखो, हजरत अली अल मुर्तजा खैबर के मौके पर जब एक दिन पहले महबूब फरमाए कल उसको झंडा दूंगा जिसके हाथ में फतह होगी। जब सुबह होती है महबूब फरमाते हैं ना अली इब्न अबी तालिब, फरमाया मेरे अली किधर है? जब सहाबा कहते हैं कि हजरत अली की आंखों में कुछ मसला है, और अगर उस इबारत का तर्जमा किया जाए मसला ये हो कि हजरत अली की आंखें खराब है, पर सूफिया कहते हैं हमसे अगर पूछोगे तो हम कहेंगे हजरत अली की आंखों का बीमारी बोसा लेने आए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में सहाबा अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह हजरत अली की आंखों का बीमारी बोसा ले रही है। महबूब ने फरमाया बुलाओ हम सीने से लगाते हैं। महबूब ने बुलाया, हजरत अली की आंखों में लुआबे दहन डाला। हजरत अली कहती हैं फिर जितनी देर जिंदगी रही कभी आंखों को दर्द भी नहीं हुआ, कभी आंखों को मर्ज भी नहीं आया। अब दूसरी बात, हजरत अब्बास नबी की बारगाह में हाजिर होते हैं, अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह उरीदु अन अम्तदि हक, मेरा दिल चाहता है मैं आपकी तारीफ करूं। हुजूर फरमाते हैं हाथ ही आ जा, लाफुद्दफाक औला यफ्तुदिल्लाहु फाक, आ जा अल्लाह तेरे मुंह को सलामत रखे। हजरत अब्बास कहते हैं इतनी कहने की देर थी, जितनी देर जिंदा रहा कभी मुंह को दर्द भी नहीं हुआ, कभी मर्ज भी नहीं हुआ। एक सिहाबी आती हैं, अर्ज करती हैं या रसूल अल्लाह आंख का ढेला निकल गया, महबूब ने अपने हाथों से रखा। सिहाबी कहती हैं अगर चीज ये बाहर निकला था फिर दोबारा महबूब ने रखा था, पर जब महबूब ने रखा जितनी देर जिंदा रहा पहले जो आंख सलामत थी उससे इतना नजर नहीं आता था जितना उस आंख से नजर आता था जो महबूब ने अपने हाथों से रखा था। अभी इसी तरह एक सिहाबी कहती है या रसूल अल्लाह टांग टूट गई, महबूब ने दुरुस्त कर दी। सिहाबी फिर कहती हैं कहते जितनी देर जिंदा रहा उस टांग में इतनी पावर ना थी जो पहले सलामत थी, जिसको नबी ने हाथों से दुरुस्त किया था वो ज्यादा कुव्वत वाली थी।
अब इस पर वो जो है जिनके बच्चों को प्यासा रुलाया, हुसैन प्यासे थे। सूफिया ने कहा देखो एक रिवायत के अंदर ये भी है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लेके जा रहे हैं, हजरत अली के घर से करीब से गुजरते हैं, अंदर से रोने की आवाज आती है। हजरत फातिमा के पास रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ लेके जाती हैं, फातिमा रदियल्लाहु तआला अन्हा कहती हैं अब्बा जी ये रो रहे हैं तो प्यास की वजह से रो रहे हैं। हसन हुसैन रो रहे हैं प्यास की शिद्दत की वजह से। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीगर असहाब से पूछते हैं तुम्हारे पास पानी है, तुम्हारे पास पानी है? हर एक कहता है या रसूलल्लाह पानी नहीं। महबूब फरमाते हैं मशकीजों में देखो, कहती है या रसूलल्लाह पानी नहीं। जब ये ज्यादा रोने लगती हैं तो महबूब अपनी जुबान मुबारक निकालते हैं, पहले हजरत हसन के मुंह में डालते हैं, उसके बाद हजरत हुसैन के मुंह में डालते हैं। सूफिया ने कहा जब प्यास की शिद्दत थी महबूब ने तो उस वक्त ही बुझा दी थी। सूफिया कहने लगे देखो हजरत अलीजुल मुर्तजा रदियल्लाहु तआला अन्हो की आंखों का जब बीमारी बोसा ले, नबी अलवाबे दहन डाले, फिर उस आंख की बिनाई तेज हो जाए, जिंदगी भर कभी मर्ज ना आए। अगर सहाबी की टांग टूटे नबी दुरुस्त करे, सारी जिंदगी वो ज्यादा कुव्वत वाली बन जाए। अगर कोई सहाबी अर्ज करे या रसूल अल्लाह आंख निकली है, आंख का ढेला बाहर है, महबूब अपने हाथों से रख दे वो ज्यादा कुव्वत वाली बन जाए। हजरत अब्बास जब नबी की शान बयान करे, नबी फरमाए ला फुतफाक, आज अल्लाह तेरे मुंह को सलामत रखे, और मैं सारी जिंदगी हजरत अब्बास का चेहरा सलामत रहे, कभी दर्द ना हो, कभी मर्ज ना आए। फरमाया अगर नबी जिनके लिए ये फरमा दे अल्लाह तेरे मुंह को सलामत रखे, फरमाया सारी जिंदगी वो सलामत रहता है। नबी लुआब नबी जुबान डाल के जिनके मुंह में प्यास बुझा दे, फिर सारी जिंदगी वो प्यासा कैसे हो सकता है? फरमाया हजरत इमाम हुसैन को प्यासा नहीं कहना चाहिए, बल्कि ये था इमाम हुसैन प्यासे नहीं थे, बल्कि प्यास की ख्वाहिश थी कि वो हुसैन के लबों को चूमे, पर उसके नसीब न थे। ये अंदाज है आज जो सीना भी कूटता है वाह हुसैन की बजाय है हुसैन की सदा बुलंद करता है। सहाबाए किराम रिदवान अल्लाह अलैहिम अजमाइन ने यह बताया है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुसैन के लिए जब भी लफ्ज बोले हैं तो वाह हुसैन के बोले हैं, वाह हुसैन के बोले हैं। हाय हुसैन वालों का ताल्लुक ना नबी से है, ना सहाबा से है, ना अहले बैत से है। और ये भी है जब मुहद्दिसीन ने कहा ना, बाज ने इतराज किया कि देखो हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी जब हिंदुस्तान में आते हैं आपका पानी बंद होता है, उधर हुसैन का पानी बंद हुआ, इधर इनके बेटे का पानी बंद हुआ, लेकिन इन्होंने तो सब कुछ अपने इख्तियार में ले लिया। कि जब उन्होंने कहा कि आप पानी नहीं भरने देंगे, हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी कहते हैं ये जो बड़ा तालाब है जिसको बड़ा मुकद्दस समझते हैं, ख्वाजा साहब कहते हैं अपने खादिम से जाओ तुम यही बर्तन भर के आओ। खादिम कहने लगा हजरत छोटे से बर्तन में कैसे काम चलेगा? आप फरमाने लगे अब वो जो काफिर है वो नहीं मानते, तू ना माने, पानी तो मानता है। और पानी कैसे मानता है? हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी खुद कहते हैं, फरमाने लगे मैं जब दरिया सिंध के करीब से गुजरा, मैंने पूछा दरिया सिंध तू बता तेरे ऊपर से अल्लाह के वली कितने गुजरे? अब इधर मूछे बड़ी दाढ़ी बड़ी जुब्बा है कुरान का हाफिज है, कहता मुझे तो पता ही नहीं चलता अल्लाह का वली कौन होता है, अल्लाह के वली की शान कहाँ लिखी है? हम कहते हैं कुरान में भी है हदीस में भी है, पर ये समझ तब आती है जब बंदे के नसीब में हो। ये भी नसीब नसीब की बात है, जहाँ जमीन का जर्रा जर्रा जान रहा है, जहाँ पानी का कतरा कतरा पहचान रहा है। आपने जब कहा है दरिया सिंह तू बता तेरे ऊपर से अल्लाह के वली कितने गुजरे, लहरें जवाब देती हैं वैसे तो बड़े गुजरे, जिनके नाम याद हैं वो तीन हैं। अब पानी अल्लाह के वलियों का तारुफ करवा रहा है, पानी अल्लाह के वलियों का तारुफ करवा रहा है। अब इधर लोटे चौक बिस्तर चौक से पूछो हजरत गौसे आजम किसे कहते हैं? मैं तो नहीं जानता ये कौन थे, लेकिन इधर पानी के जर्रे कहते हैं। तीन के नाम याद है, एक का नाम अब्दुल शकूर बिहारी, एक का नाम दाता गंज बख्श अली हुजवेरी, एक का नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी। ऐ ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी हम तुम्हें भी जानते हैं, दाता गंज बख्श को भी जानते हैं, हजरत अब्दुल शकूर बिहारी को भी जानते हैं, वैसे बड़े गुजरे हैं, लेकिन जो कामिल हैं ये तीन हैं, इनके नाम से भी वाकिफ है, इनके किरदार से भी वाकिफ है। अब ये ऐसे बात मानता है
हाजी साहब कहने लगे जा तू पानी भर के आ। कहने लगे छोटा सा बर्तन है, ये छोटे से बर्तन पे कैसे गुजार, ना आपका होगा ना मेरा होगा। आपने फरमाया वो बात इंसान नहीं मानता तो ना माने, तुमने पानी से कहना है ख्वाजा साहब बुला रहे। अलग ये कहने की देर थी, अगरचे बड़ा तालाब था बर्तन छोटा सा था, पर वली से मिलने की तड़प इतनी थी कि सारा का सारा उसी छोटे से बर्तन में ही आ गया। जब छोटे से बर्तन में सारा पूरा तालाब आता है वो हैरान हो जाते हैं। अब इस पर किसी ने तुराजी उठा दिया, कह लगे देखो हजरत हुसैन उधर करबला में थे तो प्यासे थे, पानी बंद हो गया था, इधर उनके बेटे ने पानी को इशारा किया तो पानी आ गया। तो सूफिया कहने लगी ड्यूटी अलग अलग थी, ड्यूटी अलग अलग थी। अब्बा जी निकले थे दीन बचाने के लिए, हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी निकले थे दीन फैलाने के लिए। फरमाया जब बात हो दीन बचाने की तो फिर करामत नहीं इस्तेकामत दिखाई जाती है। जब बात हो दीन फैलाने की फरमाया फिर करामत दिखाई जाती है। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी दीन फैला रहे थे तो फिर करामत दिखा रहे थे। हजरत इमाम हुसैन जब दीन बचा रहे थे तो फिर इस्तेकामत दिखा रहे थे। सब कुछ था उनके बस में पर उस बस को आपने इस्तेमाल नहीं किया, ताकत थी पर इस्तेमाल नहीं की। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन के पास जब एक शख्स आया ना, जब आपके हाथों में हथकड़ी है पांव में बेड़ियां, कह लगा हाय हुसैन ये है इमाम ज़ैनुल आबिदीन ये क्या हो गया। आपने फरमाया बकवास बंद कर। याद रखो आज हुसैन का सही अंदाज में जो तआरुफ करवाया दिल भी बाग बाग होता है, पर जो अजीब अंदाज में बोलता है दिल यही कहता है बकवास बंद कर कि तेरा मुंह ही नहीं है कि हजरत इमाम हुसैन की तू शान बयान कर सके। तो क्या हुआ, हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन से जब कहने लगा, आपने फरमाया कहने लगे देखो अब आप के अब्बा जी के साथ ये हो गया, आपके साथ ये है। आपने फरमाया तू क्या समझता है, वो यजीदी है तो यजीदी है ना, पर ये तो अपने है ना। आपने जब हाथ कड़ी को इशारा किया जमीन पे जा गिरी, पांव की बेड़ियों को इशारा किया तो साइड पे हो गई। फरमाया अब देख जैसे हाथ कड़ी हाथों से नीचे गिरी है ऐसे खुद ब खुद भी आ जाएगी। फरमाया ये ताकत है, इशारे से हाथ कड़ी टूटती है उस इशारे से हाथों में आती है। फरमाया ताकत है पर इस्तेमाल नहीं की। तो लिहाजा आज के इस दौर के अंदर अगर तुम चाहते हो हजरत इमाम हुसैन से प्यार करो, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे जो इमाम हुसैन की मोहब्बत के नारे हैं वो सच्चे साबित हो तो फिर दीन पे डट जाओ। हजरत इमाम हुसैन महबूब की नामूस के भी पहरेदार बन के निकले थे, महबूब की खत्म नबुव्वत के भी पहरेदार बन के निकले थे। उलमा मुहद्दिसीन ने लिखा हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु का जो सबसे पहला मिशन था वो महबूब अलैहि सलातो सलाम की नामूस की हिफाजत थी। तो लिहाजा आज अगर कोई नबी की शान पे जरा सा हमला करे हमने वो नहीं देखना कि क्या लगता है, हमने ये देखना है इसका ताल्लुक अगर मेरे नबी से सच्चा है तो फिर तो हम ताल्लुक रखेंगे, अगर ताल्लुक सच्चा नहीं है तो हमारा ये कुछ नहीं लगता है। और यकीन करो इसमें मुश्किलें भी आती, रास्ते भी बंद होते हैं, पर याद रखो ये रास्ते थोड़ी देर के लिए होते हैं क्योंकि रब ने वादा फरमाया है वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहु मखरजा। फरमाया रब ऐसे बंदे के फिर रास्ते खोलता है, हजारों दीवारें होती हैं इसके लिए अजीब सी सीढ़ियां आती हैं, ये ऊपर से चढ़ता चढ़ता कहां पहुंच जाता है। तो इसलिए आज के इस दौर के अंदर खुसूसन जो इमाम मस्जिद हजरात है, ये कभी किसी अमीर को देख कर जी ये तो बड़ा चौधरी साहब है ये बड़े हैं, अगर इनके बारे में इनको मैंने कह दिया ना कि वो उसके साथ हाथ ना मिला उसके साथ ये तो खाना पीना बंद कर दे। याद रखो आज अगर तू इसको राजी कर रहा है कब्र में महबूब को क्या मुंह दिखाएगा। और ये भी याद रखो आज हम में से हर बंदा कहता है गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, गुस्ताख रसूल की एक सजा सरतन से जुदा सरतन से जुदा, नबी की शान की खातिर सब कुछ कुर्बान है। तो माज़अल्लाह अपने बच्चे उनके पास पढ़ाता है जो नबी की शानों को घटाते हैं, अपने बच्चे उनके पास पढ़ाते हैं जो नबी का इल्म गैब नहीं मानते, अपने बच्चे उनके पास पढ़ाते हैं जो नबी का इख्तियार नहीं मानते, अपने बच्चे उनके पास पढ़ाते हैं माज़अल्लाह जिन्होंने अपनी किताबों के अंदर लिखा कि माज़अल्लाह नबी तो मर के मट्टी में मिल गए, नबी का ख्याल ऐसा बुरा है, नबी का ख्याल नमाज में बुरा है, किस ख्याल से, गधे के ख्याल से, बैल के ख्याल से, जिना के ख्याल से, ऐसे लोगों के साथ जब तुम बच्चे भेजते हो। और आज ये भी कहते हैं हम जी उन लोगों को बुरा कहते हैं, हम कहते हैं ये बुरे नहीं इनको काफिर कहो। आला हजरत इमाम अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने हुसामुल हरमैन के अंदर इनके
कुफरियात को वाजे करके लिख दिया, फरमाया जो बंदा इनके कुफरो अजाब में शक करेगा वो भी काफिर हो जाएगा। मन शक्का फी कुफरी ही वाजाब ही फकद कफर, मैं जो इनके कुफर अजाब में शक करे वो काफिर है। ये आला हजरत ने फतवा दिया। अब फिर भी आप कहें आम नबी के गुलाम है, चलो कुछ नहीं होता, बच्चा हिफ्ज करके आ जाएगा। मैं कहता हूँ फरिश्ते पढ़ भी चाहते हैं, बच्चा जब पढ़ता है हर लफ्ज के बदले नेकी मिलती है, जब बच्चा पढ़ ही नबी की गुस्ताखियां रहा है तो नेकी कैसे आएगी। तो इसलिए इससे बेहतर है कि अपने बच्चे ना पढ़ाओ, वो गाय भैंस का गोबर मिले, पर इतना तो होगा ना जब नामे नबी आएगा अंगूठों को मिला के चूम के आंखों पे लगाने वाले होंगे। नबी की शान का जब बयान होगा इनकी जुबान पे यही अल्फाज होंगे, हम नबी की शान तोल तोल के नहीं, हम नबी की शान सीना खोल के मानते हैं। रब्बे जुल जलाल की बारगाह में दुआ है, रब्बे जुल जलाल हमारी चंद मिनट की हाजिरी अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। Thank you.